समुद्र के अंदर गोताखोरों को ये क्या रहस्यमय चीज मिली? क्या आपको पता है कि दुनिया के किस देश के लोग सबसे ज्यादा लंबे होते हैं? और एक ऐसी जगह के बारे में बताऊंगा जहां रात को 11 बजे के बाद लोगों के रोने और चिल्लाने की आवाजें सुनाई देती है। पूरी कहानी जानेंगे वीडियो के लास्ट में। नंबर 9। क्या आप जानते हैं कि तकरीबन 80% समुद्र आज भी खोजा नहीं जा सका है? और अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं इतने यकीन के साथ कैसे कह रहा हूँ, तो इस क्लिप को जरूर देखिए। हाल ही में खोजा गया ये विचित्र प्राणी, क्या आज से पहले आपने इसे देखा था? नहीं ना। नॉर्वे में पाया गया ये कोई समुद्री जीव नहीं बल्कि अंडों का एक समूह है जिसे ब्लोब कहते हैं। करीब 4 फीट के इस ब्लोब में लाखों अंडे पल रहे हैं और ये सभी अंडे इस समुद्री जीव के हैं जिसे स्क्वैड कहते हैं। हालांकि ये सभी अंडे अकेले इसके ही नहीं है बल्कि कई स्क्वैड के मिलाकर है। तो होता ये है कि जब स्क्वैड अंडे देती है तो उन्हें शिकारियों से बचाने के लिए सभी स्क्वैड मम्मियां इस तरह का एक कवच तैयार कर देती है जिसके अंदर ये नन्हे मुन्ने स्क्वैड सेफ रहते हैं और इसमें जन्म लेने के बाद इस बबल को तोड़कर नई दुनिया में आ जाते हैं। दोस्तों, स्क्वैड के बारे में ये फैक्ट अगर आप नहीं जानते थे तो इसे लाइक जरूर करें। नंबर 8। नीदरलैंड्स के एक बेहद खूबसूरत देश है जिसे कई चीजों के लिए जाना जाता है। पर क्या आप जानते हैं कि नीदरलैंड्स को हाल ही में दुनिया की सबसे लंबी हाइट वाली पॉपुलेशन की कंट्री का टाइटल मिला है? द लैंसेट मेडिकल जर्नल में पब्लिश हुई इस रिपोर्ट के मुताबिक नीदरलैंड्स दुनिया का सबसे ज्यादा एवरेज हाइट वाला देश है। यहाँ एवरेज 19 साल के मेल्स की हाइट 183 सेंटीमीटर तक होती है, वहीं एवरेज 19 साल की महिलाओं की हाइट 172 सेंटीमीटर। नंबर 7। आजकल कपल्स इंटरनेट पर अक्सर ऐसी फोटोज डालते हैं जिनमें उनकी बिफोर और आफ्टर की कुछ फोटोज होती हैं और उसमें वे अपने ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाते हैं। पर आज जो फोटो हम आपको दिखाने जा रहे हैं उसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे। इस फोटो में आप इस कपल के 51 साल की ट्रांसफॉर्मेशन को देख सकते हैं, जहां एक फोटो उन्होंने 1963 में क्लिक करवाई थी, वहीं दूसरी फोटो को 2014 में क्लिक किया गया था। दोनों फोटोज में इस कपल ने एक ही जगह पर एक ही तरीके का पोज दिया जो कि बेहद खूबसूरत है। नंबर 6। मोबाइल गैजेट्स बनाने वाले कंपनीज की जब बात की जाती है तो एप्पल, सैमसंग और शाओमी जैसी विदेशी कंपनीज का ही नाम लिया जाता है। इस लिस्ट में भारत की कोई भी कंपनी मौजूद नहीं है, पर अब भारत का एक ब्रांड भारत को इस लिस्ट में टॉप पर लाने की कगार पर है। इस ब्रांड का नाम है बोट, जिसे 2013 में इसके को फाउंडर्स समीर अशोक मेहता और अमन गुप्ता ने मार्केट में उतारा था। फिलहाल ये ब्रांड इंटरनेशनल मार्केट में एप्पल, हुवेई, शाओमी और सैमसंग के बाद 5th नंबर पर रखा गया है, जो कि एक नए ब्रांड के लिए काफी बड़ी बात है। नंबर 5। क्या आप जानते हैं कि घोड़ा पिछले 50 मिलियन सालों से अपने आप को धरती पर बनाए हुए है और जिंदा रहने के लिए इसने क्या कुछ किया? जी हाँ, धरती पर बने रहने के लिए ये जीव कुत्ते से घोड़ा बन गया। पालियोंथोलॉजिस्ट मतलब जीवाश्म वैज्ञानिकों की माने तो कभी ये जीव आकार में कुत्तों से भी छोटा होता था और किसी का शिकार ना हो जाए इसीलिए घने जंगलों में छुप कर रहता था। हेराकोथेरियम नाम का ये जानवर कभी छोटे जबड़े और पैरों में उंगलियां वाला हुआ करता था, जिसने लाइफ इज अ रेस मुहावरे को इतना सीरियसली लिया कि भागते भागते आज इस रूप में आ गया जिसके पैरों नहीं अब उंगलियां नहीं बल्कि जूते हैं। तो दोस्तों, घोड़ों का ये कमाल का इवोल्यूशन आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। नंबर 4। अमेरिका की हिस्ट्री में 2 बड़ी सभ्यताएं हुई हैं जिनका नाम था एज़टेक्स और इंका। एज़टेक्स एम्पायर सेंट्रल मैक्सिको में मौजूद थी जिसने 1400 में वहां रूल किया, वहीं इंका नाम की सभ्यता पेरू में मौजूद थी और साउथ अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट के ज्यादातर हिस्से पर उनका रूल था, जो कि 1400 में एक ताकतवर एम्पायर थी। पर इन दोनों एम्पायर के लोगों का सोचने का तरीका काफी हद तक एक जैसा था। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इन सभ्यताओं में रहने वाले लोग सोने को सूरज के आंसू मानते थे। उनका मानना था कि जब सूरज के आंसू धरती पर पड़ते हैं तो वे सोने का रूप ले लेते हैं। नंबर 3। अगर किसी व्यक्ति से पूछा जाए कि दुनिया के सभी देशों के नाम, उनकी कैपिटल और करेंसीज के बारे में बताओ तो जाहिर सी बात है उनके पसीने छूट जाएंगे। पर भारत के 10 साल के बच्चे ने अपने तेज दिमाग से दुनिया भर के पसीने छुड़ा दिए। इनका नाम है सारा छीपा। दुबई में रहने वाली सारा भारत के राजस्थान से बिलोंग करती है। क्रिकेटर और डांसर सारा ने हाल ही में 195 देशों के नाम, उनकी कैपिटल और करेंसीज को बिना अटके बोलकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया और ऐसा करने वाली वे दुनिया की पहली इंसान बन गई। सारा का अपना एक YouTube चैनल भी है जहां वे काफी एक्टिव रहती हैं। नंबर 2। आपने इंटरनेट पर रॉकेट लॉन्च के कई क्लिप्स देखे होंगे, पर क्या कभी आपने रॉकेट लॉन्च को एयरप्लेन की खिड़की से देखा है? एयरप्लेन की खिड़की से रॉकेट लॉन्च कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। इस फोटो को एक पैसेंजर ने इंटरनेट पर अपलोड किया जिसमें आप रॉकेट लॉन्च को साफ साफ देख सकते हैं। नंबर 1।
स्वीडन में एक ऐसी जगह भी मौजूद है जहां आपको रोज रात के 11 बजे के बाद लोगों के रोने और चिल्लाने की आवाजें सुनाई देती है। इस जगह का नाम है फ्लोगस्टा, जो कि उपसाला सिटी के वेस्ट पार्ट मौजूद है। इस जगह पर ज्यादातर स्टूडेंट्स रहते हैं जो कि उपसाला यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर साइंसेज में पढ़ते हैं। पढ़ाई के स्ट्रेस में आकर जब स्टूडेंट्स के सुसाइड केसेस बढ़े तो यूनिवर्सिटी ने स्टूडेंट्स के लिए खिड़कियों और छतों पर चिल्लाने का यह अनोखा तरीका निकाला, जिसकी मदद से स्टूडेंट्स अपने स्ट्रेस को कम करते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है।